हेलो सर, कहाँ से? मैं ईटानगर से आया। क्या नाम है आपका? मेरा नाम युकार टिक्की, मैं ऐसे पार्टी लीडर हूँ। मेरा मैसेज का ऐसे था 2015 से लेकर 16 तक चेन्नई में 3 टाइम्स इलाज के लिए ले गया था। इसका स्पाइन कोड जो L4 L5 जो खराब है, डिस्क स्पाइनल कोड का डिस्क जो खराब है बोल रहा था। इसके लिए मैंने ऑपरेशन के लिए इन्होंने सजेस्ट किया था। मैंने ऑपरेशन का ये नहीं करके दवाई के जरिया से आज तक ये कर पाया। फिर इसमें बीच में फिर ऐसे यूट्यूब में या फेसबुक में दिखाई दिया कि यहाँ पे ऐसे एक ये वाला है बनाने वाला डॉक्टर है बोल के बोला। मैं वो काफ़ी इम्प्रेसिव लगा, तो चलो मैं एक कभी दिन समय निकल कर लेकर मिसेस को या इलाज के लिए इसका ये के लिए लेकर जाऊँगा बोल कर कल यहाँ पे पहुँचा दिन को। और यहाँ पे इलाज आज नाइट हॉल्ट कल 2 सेशन हुआ। आज दिस इज द नेक्स्ट डे का ये 5 सेशन है, थर्ड सेशन, टोटल थर्ड सेशन। हाँ, थर्ड सेशन, 2 सेशंस आर कंप्लीट। हाँ। सो राइट नाउ उनको कहाँ पेन होता था पहले? आप इनको ही बोलने दीजिए, आपको कहाँ दर्द होता था आप खुद बता दीजिए। मेरा पेन जो वो ये ना बैक पेन में बैक में पेन था। इधर खड़ा हो जाइए, और इधर खड़ा हो जाइए, पीछे घूम जाइए। यहाँ में पेन था और ये जगह में पेन था ना। ओके। उसका बाद ये यहाँ से लेकर और यहाँ पैर में पूरा दर्द दे रहा है। और ये वहाँ घूम के बोलेंगे। और यहाँ से लेकर ना यहाँ पर और यहाँ में दर्द देता है। और इसे चापने से ना ये जगह में पूरा दर्द देता है ना। ओके। ये जगह में दर्द देता है। हो काल भी ना या से ये होकर या में इसे चूने से भी बहुत दर्द दे आता। काल 2 से ये किया है तो आज थोड़ा आराम लगा है इसको नहीं ना। कल ऐसे भी करने नहीं सका है तो अभी तक थोड़ा टाइट है, लेकिन काल जिसे नहीं है थोड़ा आराम लगा है। ओके। और पीठ का दर्द कैसा है कल से? पीठ का दर्द ये आगे से बढ़ करना, उधर घूम जाइए, उधर दिखा दीजिए मैडम। आगे से ये ना इधर कर अब आज थोड़ा आराम लगा है। ये आगे से थोड़ा कम लग रहा है। और लेकिन ये जगह यहाँ का ये वाला ये जगह में काल का क्या वाला हो रहा है क्या ना। रात भर ये जगह में ये दर्द था। ओके। और ये जगह में अभी थोड़ा दर्द पहले से थोड़ा कम है, लेकिन भी ये दर्द अभी तक है ये ना। तो हम कोशिश करते हैं, ठीक है, हाँ। कि हम क्या कर सकते हैं। तो चलिए हम आज का ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। ओके। ठीक है। अभी मैडम चल के देखिए कि कैसा लग रहा है आप, ठीक है? वॉक करके देखिए, वॉक कर। पहले से कम रहा है अभी ना। हाँ, कम हो रहा है अभी। कम हो रहा है। हाँ। मतलब अभी 100 में कितना, आप पूछिए तो उनको 100 में कितना कम हो रहा होगा? 100% को जो पहले दर्द से अभी कितना % महसूस कर रहा है? मेरा मैसेज ये वो जो 100% से ना 60% तो ऑलरेडी ये थोड़ा ठीक लग रहा है। उससे थोड़ा ये अच्छा होने से और भी अच्छा होगा हम सोच रहे हैं ना। ठीक है, बहुत अच्छा। तो चलिए आगे हम ट्रीटमेंट को जारी रखेंगे और आज का वीडियो में यही समाप्त करते हैं। बाय बाय।